मैं पहले भी एक दो बार वीडियो बनाया था और आज भी बना लेता हूँ सील के लिए। सील निकालने का टाइम में पहला चीज़ होता है कि थोड़ा हल्का फ्लक्स यूज़ करना ज़रूरी है। एक बार फ्लक्स लगाने के बाद में फिर उसमें बड़ा वाला नोजल से हीट देंगे ताकि फ्लक्स जो है चारों तरफ फैल जाए। हीट ज़्यादा नहीं देना है, खाली फ्लक्स को चारों तरफ बस। गूगल के देखे तो बाहर एक ग्लास चले जाएगा बैठ करेंगे। फिर उसके बाद आयरन से हम उसमें लीड लगाएंगे 183। कोई कोई इसमें पीपीडी यूज़ करता है। पीपीडी लगाने से क्या है, गर्म करने का टाइम में पीपीडी जो है इधर उधर अगर फैल जाएगा, अगर कंपोनेंट्स में कहीं लग गया और आप अगर उसको साफ़ ठीक से नहीं कर पाए तो आपका बोर्ड में शॉर्टिंग आ जाएगा। चारों तरफ हम लीड को अच्छा से लगा दिए हैं। कोई पूरा जगह में लगाना ज़रूरत नहीं है, हल्का हल्का कहीं भी लग जाएगा तो हो जाएगा। फिर हम एसएमडी में हीटिंग रखे हैं 350 और उसको घटा के अभी 320 कर दिए। मेरा है 2008 वाला एसएमडी है और एसएमडी में एक बार अच्छा से इसको घुमा के देख लेते हैं।
लीड को मेल्ट होने का देंगे। ये देखिए लीड मेल्ट हो चुका है। जब ये मेल्ट हो तब हम ओपनर को अंदर घुसाएंगे, उसका पहले नहीं। ओपनर जब हल्का अंदर घुस जाए, थोड़ा सा प्लेट ऊपर उठ जाए तो एसएमडी को हटा दीजिए। बोर्ड को थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, क्योंकि ओपनर आराम से घुस चुका था तो थोड़ा सा प्लेट ऊपर हो गया है। अभी ओपनर को मस्त से थोड़ा सा ज़्यादा अंदर लेंगे। ये देखिए बड़ा साइज़ करेंगे ताकि निकालने के लिए ज़्यादा सुविधा हो जाए। अभी थोड़ा रोटेट करना है हमको, एसएमडी का हैंडल को रोटेट करना है। ये देखिए इसी टाइप का। तो जब हीटिंग लगेगा दो सौ आठ नहीं 2008 में थोड़ा हीटिंग जो है वो लेट में होता है, लेकिन उसमें परफेक्ट वर्क हो पाता है। आपका बोर्ड फूलने का कोई चांस नहीं। और ये जो बोर्ड था, रनिंग बोर्ड था, मैं प्लेट निकालने के बाद आपको एक बार सेट को ऑन करके भी दिखाऊंगा। आप कोई भी प्लेट निकालिए, हर कोई बोलता है कि मैं हीटिंग करके जब प्लेट निकालता हूँ तो सेट डेड हो जाता है। वो एक्चुअली में हीटिंग सही ना देने का कारण होता है। अगर मेरा मीडियम नोजल रहता तो अभी तक टिन मेरा उड़ जाता आराम से, क्योंकि मैं बड़ा नोजल यूज़ करता हूँ, क्योंकि मेरे को सीपीयू इसका रिवॉल्व करना है। अभी मेरा जल्दी निकल जाएगा क्योंकि मैं ज़्यादा ऊपर सपोर्ट दे दिया हूँ। प्लेट को निकालने के बाद में कभी भी सेट को मतलब कि पीसीबी होल्डर से तुरंत नहीं निकालना है, क्योंकि गर्म रहता है तो सेट डेड होने का चांस रहता है। किसी का भी सेट डेड होता है, इसी कारण में वो तुरंत निकाल देते हैं पीसीबी होल्डर से सेट को निकाल देते हैं बोर्ड को। तब बोर्ड में जो बॉल रहता है वो भी हीट रहता है, आईसी का अंदर में जो बॉल है। ये देखिए आराम से निकल गया। ये देखिए इस टाइप का निकालने से क्या होता है, जब मेरा सीपीयू रिवॉल्व में कर लूँगा उसके बाद फिर से मैं ये सील्ड को फिर से लगा दूँगा और लगा के फिर से सेट को कंप्लीट करके दे दूँगा। तो कहाँ पे हम क्या काम किए, और ये जो दिया रहता है सील्ड, हीटिंग को भी बहुत कंट्रोल करता है। अभी पहला काम बनता है कि सेट को पहले ऑन करके चेक करना। सील निकालने के बाद मेरा सेट तो कहीं डेड या कुछ शॉर्ट तो नहीं हुआ है। क्योंकि काम करने का टाइम में आपका अगर प्रॉब्लम एक हो गया रहेगा और आप काम दूसरा कर रहे होंगे तो कुछ फ़ायदा नहीं। मेरा इंसर्ट शिफ्ट का प्रॉब्लम था, अगर मैं इंसर्ट सिम बनाने का चक्कर में अगर मैं सेट को डेड कर दूंगा सील्ड निकालने का टाइम में तो कुछ फ़ायदा नहीं होगा। तो इसलिए एक बार चेक करना ज़रूरी है। ये देखिए वही सेट है और मैं ऑन करके आपको दिखा देता हूँ।
ये देखिए, सील निकालने का टाइम में कभी भी सेट डेड नहीं होता है। आप अगर कटर से निकालेंगे, हो सके कोई प्रिंट डैमेज हो सकता है या तो ग्राउंड कट सकता है, लेकिन ऐसे में कुछ नहीं हो सकता है। अगर आप प्रॉपर तरीक़ा से निकालेंगे, हीटिंग परफेक्ट रखेंगे, आप 183 का अगर लीड यूज़ कर रहे हैं या तो पीपीडी यूज़ कर रहे हैं, तो आपको ये मान के चलिए कि मेरे को 300-320 का टेम्परेचर का अंदर में ही सील्ड को निकालना है, क्योंकि 350 में अगर आप निकालेंगे तो कंटिन्यू 350 में अगर बोर्ड हीट होगा तो कोई ना कोई कंपोनेंट्स मेल्ट हो सकता है। हो सके कंपोनेंट थोड़ा हल्का हिल के इधर उधर हो जाएगा,